जिद है मेरी दर्द चीर के निकल चुका, मौका मिले तो करूं मैं ये दोबारा। जुनून दुनिया में लाया, मुझे बोलना चलना सिखाया है। बात पिता तुम्हें वंदन, मैंने किस्मत में पाया है। बात पिता तुम्हें वंदन, मैंने किस्मत से तुम्हें पाया। चंगा जित्तिया ते मिलन बधाइयां, चंगा जित्तिया, चंगा जित्तिया ते मिलन बधाइयां, चंगा जित्तिया, जित्तिया ते मिलन बधाइयां के आया है फतेह करके सूरमा। सूरमा के माने है जम्मिया एक सूरमा, सूरमा सूरमा सूरमा। रोके वो काफी, रुके ना तू तो टोके वो काफी, झुके जरा भी रुकेगी ना पर इनकलाबी। मन है राजी, डरना क्यों अब अपनी बारी, मार ही लेंगे अब तो बाजी। जगह लिख गया नई कहानी, जगह लिख गया, जगह जित्ते ते मिलन बधाइयां, जगह जित्ते of holding competition. And even though it's not just about winning prize, but it's so important to be able to participate and be able to identify. सूरमा सूरमा सूरमा। मेरा विषय है भारत में इमरजेंसी के समय संविधान का उल्लंघन एवं लोकतंत्र और लोकतांत्रिक मूल्यों की सुरक्षा। इसके लिए मैं आपको इतिहास के एक संवेदनशील अध्याय की ओर ले जाना चाहूँगी। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सन 1975 के आपातकाल के बारे में 25 जून 1975 को भारत में राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया। यह वह समय था जब भारत में आंतरिक अशांति को हवाला देकर संविधान के अनुच्छेद 352 के जग्गा सुनना किसी की के जग्गा कर मनमानी, जगे दा जोश तूफानी, जगे नू चढ़ी जवानी। ओ जग्गा सुनना किसी की के जग्गा कर मनमानी, जग्गा जित्तिया ते मिलन बधाइयां, जग्गा जित्तिया, जग्गा जित्तिया ते मिलन बधाइयां, जग्गा जित्तिया। पता तो चले जीत के आए हैं भाई। बर्थडे का इससे बढ़िया गिफ्ट क्या होगा? हैप्पी बर्थडे तो बोल दो। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे। भाई ट्रॉफी तो दो दो दो, मेन तो ट्रॉफी। मैडम आप भी तो दो, आप भी तो लाए हैं ट्रॉफी। नींद आ गई? ऐसे सीधे करो। अरे मुझे बर्थडे हो गया। हाँ कोई नहीं, मुझे वाला तो सीन ही करे। हाँ चीज कर लो, सारे सारे चीज। चलो भाई, वी विन चैंपियन। यार ये दिखा तो दूं क्या क्या जीते हैं, ये तो दिखा दूं मैं। दिखाइए सर्टिफिकेट, दिखा। प्रथम कहाँ है? प्रथम ये रहा भाई वो। चलो एक फोटो कर दूं, ग्रुप फोटो।